हेलो वेलकम एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। गाइस, मैं आपको एक सॉल्यूशन बताने वाली हूँ टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए। इफ़ आपके बच्चे को कभी खांसी ज़ुकाम कुछ भी हो जाए तो आप ये बना के अपने बेबी को 2 टाइम मालिश कीजिए। आपका बेबी एकदम जल्दी जल्दी रिकवर होने लगेगा। तो ये है सरसों का तेल और अजवाइन और लहसुन का थोड़ा सा, इसको अच्छे से मैं पका के आप इसको बेबी को 2 बार मालिश कीजिए। अच्छे से मालिश कीजिए, उसके चेस्ट पे कीजिए, उसको अच्छे से नोज़ पे लगाइए। आपका बच्चा जल्दी ठीक हो जाएगा। थैंक यू एवरीवन, लाइक फॉलो एंड शेयर कर दीजिएगा। बाय।